मिल्क शेक है क्या? ओ भाई इसने गाड़ी भी चलाई इस पर स्टार्ट करके 1 हफ्ते से। रमन भाई ओ एक भाई। हफ्ते पहले पानी घुसा इस गाड़ी के अंदर और 1 हफ्ते तक उन्होंने गाड़ी सर्विस करने दिखाई है और 1 हफ्ते तक गाड़ी ये रनिंग में थी। वाह, इस कंडीशन आपके सामने है। इससे तो गाड़ी की बहुत चीज़ें डैमेज हो जाएंगी। देखते हैं। मैं तो पहली बार देख रहा हूँ ऐसा।